दोस्तों, आज यह जेल में कैद लड़की ने वहाँ के पुलिस को चौंका ही दिया। दरअसल बात यह है, आज यह लड़की ने एक अंडे को लेती है और उस अंडे पर कोलगेट लगाकर उसको पानी में डालती है, लेकिन तभी वह अंडा जेली में बदल जाता है। तभी वहाँ बैठा पुलिस ने भी यह सब देखकर लड़की से मांगने लगता है, लेकिन लड़की नहीं देती है। तभी यह पुलिस ने गुस्से में जाता है और एक कैरेट अंडे को लेकर आता है और यह पुलिस भी उस अंडे पर कोलगेट लगाकर उसको पानी डालता है, लेकिन वह अंडा वैसे ही रह जाता है। आपकी मम्मी की कसम लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।